अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़ुहैब अली। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ज़ुहैब बर्ड्स। अच्छा उमर भाई, यहाँ आप तो पहुँच गए माशाल्लाह से। ठीक है, ये चाइल के बिल्कुल बराबर में, ये रिजनेबल मेरे को तो जहाँ जितना माल लग रहा है सारा रिजनेबल लग रहा है। तो यहाँ पे आए, पानी वानी भी बिक रहा है भाई, जूस शरबत सब मिलेगा आपको। कितने की बोतल चला रहे हो पानी की? 50 की पानी की बोतल। कितनी बड़ी दिखाओ ज़रा, देखो तो सही यार। 50 रुपए की बोतल है, कितनी की दे रहा है भाई? ये देखो जरा यार उस्ताद, थोड़ा सा जो है ना, लोग आएंगे ना यहाँ, समझो कि देखो मेरी बात सुनो, पहली बार लग रही है यहाँ पे, सही ना, पहली बार लग रही है। और इंशाल्लाह मुझे जितना लग रहा है कि आप यहाँ के रिहाइश पजीर हैं, सही है। कोशिश करें कि लोग आपसे यहाँ खुश हो, ताकि हर साल यहाँ मामला हो मंडी का, आपकी रोज़ी बरकरार रहेगी। तो ठीक है, थोड़ा इसको थोड़ा नीचे लेके आओ, सही है। ठीक है, चलें यार व्यूवर्स, ये अब ये माल पूछेंगे इनसे कि क्या किस हिसाब से और किस रेंज का माल है। तो ये भाई हमारे साथ हैं, तो ये यार ये माल देखते हैं माशाल्लाह से यार, सारा सन्नाटे में लगा हुआ है माल। भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान, यार शुक्र ये अल्लाह का। कितने रेंज में माल पड़ा आपके पास? भाईजान अभी माल उतर रहा है। अच्छा, हाल इसके बारे में हम कुछ नहीं बता सकते। नहीं फिर भी मन कितना वेट कितना है, क्या हिसाब है, कुछ तो हिंट तो दे सकते हैं हमारे व्यूवर्स को वो कि हमारे जो बड़े भाई है ना, हाँ, वही बता सकते हैं। मतलब जैसे कि आप ऐसे बताएं कि 5 लाख से लेकर 15 का है, या 2 लाख से लेकर 6 का है, ऐसे बताएं। नहीं, कम से कम जो है ना 3 लाख से ऊपर मिलेगा। अच्छा, 3 लाख से ऊपर का माल आपके पास 3 है। लाख और से वजन कितना होगा उसका? वजन मुख्तलिफ किस्म के हैं। मिसाल के तौर पे कितना होगा? ये 2 मन होगा? 3 मन का भी हो सकता है, 4.5 मन का भी हो सकता है, 5 का भी। अच्छा, ये चीज के हिसाब से माल होता उतर रहा है तुम्हारा? है। हाँ, ये जानवर अभी उतर रहे हैं। सही है व्यूवर्स। ये उमर भाई जरा दिखाएं ये माशाल्लाह से, ये देखें भाई, ये अभी इनकी ऑफलोडिंग अभी पहुंचे हैं। हाँ, ये अभी बस 10 मिनट 20 मिनट हुए हैं। कोई परेशानी इधर? बस कोई परेशानी नहीं है अभी तो, अल्लाह का शुक्र है। हम चलो सही जो है ना उतरा है। सही। ये रहीम यार खान का माल है। अच्छा रहीम यार, और ये है किसका माल? नाम के सेठ का नाम क्या है? वो शफकत अली है ना, हमारा शफकत भाई। अली। अच्छा, बड़ा भाई आपका है। भाई है। तो भाई व्यूवर्स आए इस तरफ, ये देखें ये, हाँ ये देखें ये सारा माल माशाल्लाह अभी ऑफलोडिंग हुआ है ना। थोड़ा जब माल आता है बाहर से तो उसमें ये नहीं पता नहीं चलता है कि कौन सा जो है ना पेटी मारने का, कौन सा नहीं है। तो अभी देख दाख के आगे निकलेंगे। ये देखें, ये देख तकरीबन ये मैं कहता हूँ कि ये कितने, उमर भाई कितने में सही रहेगा? यार ये तो होगा अल्लाह भला 70 65 70 तक ये होगा ना? हाँ, लेकिन इनके हिसाब से होगा 1.20 1.10 तक होगा भाई। ये तो भाई हमारे व्यूवर्स आएंगे तो यहाँ पे जो है ना वो खुद अपनी मर्जी से, क्या बोलते हैं उसको, प्राइस जो है ना डिक्रीज करेंगे इंशाल्लाह। तो उमर भाई इतना हो सकता है। तो व्यूवर्स ये अभी आप देख लो, ये कितना ज़बरदस्त माल खड़ा हुआ है, कितना पुरसुकून शांत खड़ा हुआ है। तो ये अभी समझेंगे, अभी रहीम यार मार का, ये रहीम यार खान से आया है, और ये अभी ऑफलोड हुआ है। ये अभी माल देखें उतर रहा है, कुछ माल इनका है अभी उतरने को आए। दरअसल यहाँ पे भाई ने बताया कि हमारे पास जो माल है ना वो तकरीबन 3 लाख से ऊपर का है। तो वो तो ये अपनी बात कर रहा था, जो इनकी डिमांड है इस हवाले से जो है ना ये बता रहा था कि इतने का है। लेकिन जब यहाँ पे मंडी जब आती है, देखिए मंडी का जो मंडी लगने के बाद जो है ना वो उतार चढ़ाव होता रहता है। आप देखते हैं कि चांद रात से जो है ना, जब कुर्बानी के जो दिन होते हैं वो जितने करीब होते जाते हैं, प्राइस डिक्रीज भी हो सकती है और जो है ना इंक्रीज भी हो सकती है, दोनों मामलात हो सकते हैं। तो ये उस्ताद कहाँ से है? रहीम यार खान का माल है? कश्मीर का। ये वाला कश्मीर का है? अच्छा, वो जो माल हमने दिखाया था, वो जो अभी उमर भाई ने आपको ओवर भी दिखाया था, वो था रहीम यार खान का था। और ये माल कश्मीर का है जो अभी ऑफलोडिंग हुआ है, वो तो उतर चुका है। अभी इसके तकरीबन जानवर हैं और आपके पास उतरने हैं अभी यही है बस। कितने जानवर होंगे? हाँ, कितने उस्ताद, कितने जानवर होंगे? 40 जानवर है भाई के पास अभी तकरीबन। बस माल तकरीबन उतर चुका है, इनका ऑफलोड हो चुका है। कितने बजे आए थे सुबह? तकरीबन घंटा डेढ़ हो गया है। घंटा डेढ़ इन्हें आए हुए हो गया। तो टेंट वेंट का इंतजाम खुद करेंगे? खुद करेंगे। अच्छा चलें। और ये जगह के पैसे लिए आपसे? हाल तो कुछ भी नहीं लिया। अभी कुछ भी नहीं लिया जगह का? चलें, ये बहुत अच्छी बात है कि अच्छा ब्लॉक 1 के अंदर थोड़ा सा ये मसाइल थे कि वहाँ पे थोड़ा सा रोकड़े का सिस्टम है। और चाइल के पास आएंगे, आई लव माई चाइल के पास, तो यहाँ पे कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है कि वो आपसे पैसे ले या कोई ऐसी कोई डिमांड करें। यहाँ पे देखिए फर्स्ट टाइम मंडी लग रही है, तो इनकी पूरी कोशिश ये है कि जो आने वाले हैं बाहर से, जो मिसाल के तौर पे थोड़ा उनको
अभी 4-5 किलोमीटर का दूर भी पड़ रहा है, आपको दूर भी पड़ा होगा थोड़ा 4-5 किलोमीटर, है ना। तो ये मसले मसाइल है, थोड़ा चाह रहे हैं कि भाई जो बाहर से आ रहे हैं लोग उनकी दिल जोई हो, तो इस तरफ थोड़ा उनका ध्यान भटके और ध्यान आए इस तरफ, और काम अपना यहाँ शुरू करें। और कराची वाले जो है ना वो हमेशा से जो है ना बड़े दिल के मालिक रहे, और हर जगह जो है ना भाई गोबर भी है। और ये माशाल्लाह, ये उस्ताद ये कितने तक का होगा ये वाला मन, कितना मन होगा ये? अच्छा, ये भी अंदाज़ा अभी बस सब पता ही क्या होता है, जब माल ऑफलोड हुआ होता है ना, ताज़ा ताज़ा उतरा होता है, तो ये कोशिश करते हैं कि ये अभी जो है ना मशवरा करते हैं आपस में, फिर ये मंडी देखते हैं, ये ख़ुद भी जो है ना जाके जायज़ा लेते हैं कि भाई फ़लाँ बंदा जो है ना 6 मन का जैसे कि जानवर है तो वो कितने का चला रहा है, तो उस हिसाब से ये चलाते हैं। ठीक है, आप ये देखें कि कश्मीर का माल, रहीम यार ख़ान का माल, शहजादपुर फलाना ये वो इधर उधर से आता है, लेकिन इन लोग जब इधर आते हैं तो फिर ये कोशिश करते हैं कि जो मंडी जिस हिसाब से चल रही होती है उस हिसाब से ये लोग अपना माल आगे फेंकते हैं कि भाई ये हमारा माल है, हम इसकी इतनी डिमांड कर रहे हैं, आप हमें कितने देंगे। तो फिर जब कराची वाले हैं उनको तो भाई ट्रेन है माशाल्लाह से, ये कोशिश करेंगे कि भाई आपको जो है ना लूट ले, लेकिन आप देख लें अभी अपना हिसाब किताब आप बनाएं। चलें ठीक है, आए हम आपको विज़िट और कराते हैं यहाँ का मंडी का। तो ये थोड़ा सा मुख्तसर सा ओवरव्यू है। ये माल उतर चुका है, अभी थोड़ा इनका चारे वारे के इंतज़ाम के लिए ये उतारा जा रहा है, जिसमें ये चारा वारा खाते हैं। ये देखें भाई, मेहनत है, धूप है, हम यहाँ सुबह से व्लॉग बना रहे हैं, हमें पता है कि कितनी थकन है। अंदाज़ा है हमें इस बात का कि यहाँ पे आने के बाद से हमें अंदाज़ा है कि धूल मिट्टी धूप हर चीज़ जो है ना वो फेस करनी पड़ती है। और कोशिश करेंगे कि और भी आपको जो है ना आगे भी लेके चलते हैं इंशाल्लाह। आएँ और ये मुख्तसर सा जो ये व्लॉग है इसका तो इख्तिताम यहाँ पे करते हैं। हमने आपको रहीम यार ख़ान का माल दिखाया और फिर कश्मीर का माल भी दिखाया। ऑफलोडिंग इनकी हमसे मिस हो गई, लेकिन माल आप देख लें उमर भाई, एक बार और ओवर भी दिखा दें कि किस तरह माल है। ये देखें भाई माशाल्लाह से बड़ा ही तगड़ा पीस है, क्या ही बात है इसकी। तकरीबन होगा ये 2 दांत का होगा ये, क्या बात है। धूल मिट्टी हर जगह है भाई, हवा के साथ धूल मिट्टी आ रही है। तो ये व्यूअर्स से गुजारिश है कि अगर आते हैं ना इस तरफ तो कोशिश करें कि मास्क वगैरह रुमाल वगैरह अपना पूरा, क्या बच्चों को जो है ना गुरेज करें कि दूर जगह है, बच्चे परेशान होंगे, गर्मी भी है, हालात जो है ना इजाज़त नहीं देते इस बात की। तो दिन बहुत करीब है, इंशाल्लाह से रौनकें ऐसी लगेंगी इंशाल्लाह कि लोग शराब गोट की मंडी भूल जाएंगे, बस उसकी यादें रह जाएंगी। और आई लव चाइल्ड के जो है ना पास आएँ और जो है ना अपने हिसाब से, अपने जो आपकी हैसियत है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो आपको तौफीक दी है उस हिसाब जो है ना उस हिसाब से जो है ना अपना ये आई लव चाइल्ड के बिल्कुल देखें, ये वो सामने आई लव चाइल्ड है और हम इस ब्लॉक में बराबर वाले में। तो क्या ही बात है भाई। चाचा ये कितने मन का होगा ये वाला? हाँ तकरीबन कितने मन का होगा? 4-5 मन का होगा। कीमत अभी कुछ बता सकते हैं, डिमांड बता सकते हैं उसका? अच्छा उसका है, तो ये 4-5 मन का है माशाल्लाह से। तो इनके पास जितना तकरीबन माल है सारा 4-5 मन का है। अच्छा तुम्हारा माल कौन सा था, तुम बता रहे थे रहीम यार खान वाला? वो तो कोई है तुम्हारा ऐसा बंदा है जो हमें हिंट दे दे, गाइड कर दे? कौन है ये? चश्मे वाले, चश्मे वाले। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्त नाम क्या आपका? अजहर महमूद। अजहर भाई माशाल्लाह से यार खुश इखलाक है, अल्लाह इनको खुश रखे। अच्छा अजहर भाई आप बताएं कहाँ से कितने मन से कितने तक का मन तक का माल है? जान हम सादिकाबाद से अभी पहुँचे हैं, सादिकाबाद से आए हुए हैं पंजाब से। हमारे पास जो है 10 मन से लेकर 3 मन तक जानवर है। 3 मन से लेकर 10 मन तक। अच्छा इतनी कम से कम 3 मन, अच्छा उससे बढ़कर 10 मन का। अच्छा अभी ये प्राइस की डिमांड रेंज भी बताएं आप व्यूअर्स को। कम से कम हमारे पास 2 लाख रुपए वाला जानवर है। अच्छा 2 लाख रुपए, वो कितने मन का होगा? 4 मन 5 मन। अच्छा 4-5 4 यार देखें की हालात देखकर ये देखो आप, अभी हम उतरे हैं, चुंगी जो है 4000 रुपए लिए इन्होंने। अच्छा। पिछले साल 1800 रुपए ली थी। अच्छा गंदम का रेट चेक कर लें, सब हालात देख लें, वो आपके सामने। गाड़ी जो 30,000 रुपए में पिछले साल की थी, इस मरतबा 1,30,000 रुपए में हमने की। अच्छा देखें व्यूअर्स, माल इनके पास भरपूर है, नंबर इनसे ले लेते हैं, आपको इनको ढूंढने में परेशानी नहीं हो। जो इनके पास आना चाहता है नंबर अपना बता दें दोस्त। 0302 76 69 720। अच्छा बिल्कुल, देखें आई लव चाइल्ड दिखाएं उमर भाई, ये देखें ये रहा आई लव चाइल्ड और इसके बराबर में जो है ना ये बैठे हुए हैं। तो टेंट वेंट का इंतजाम अभी होगा? नहीं अभी पहुंचे हैं, कल सुबह तक इंशाल्लाह वो देंगे टेंट लगा कर, तो ठीक है, वरना हम अपना। अच्छा आप इस बार जल्दी आए या क्या? नहीं हम 20 साल से मुसलसल इसी टाइम पे आ रहे हैं।
अच्छा, आप एक महीना 10 दिन पहले हम आते हैं। आप क्या कहते हैं, सोराबकोट की मंडी बेहतर थी है यहाँ की? वो हालात ये तो पहली मरतबा है, अभी इंतजामिया को देखेंगे, आर्मी वालों को देखेंगे, गवर्नमेंट क्या सिचुएशन करती है। ठीक है, तो महफूज तो उधर थे, इधर तो अगर सेफ्टी मिलेगी तो बेहतर हाँ, है। आपका तो मुतालबा फर्स्ट सिक्योरिटी का मुतालबा है कि भाई इनका फर्स्ट प्रायोरिटी यही है कि हम यही चाहेंगे कि भाई फर्स्ट प्रायोरिटी। गोदरे में बैठे हैं हम बिल्कुल, लोग, जंगल है, पूरा बैक साइड में अल्लाह पूरा पाक जंगल के है। आसरे के इधर सारे पे बैठे हुए हैं हम लोग। सही तो सही इधर कोई सिक्योरिटी नहीं है, अभी तक तो कोई नहीं है। सही। तो अपनी मदद आपके तहत व्यापारी भाई हम सब एक साथ हैं। चले नंबर मेंशन कर दीजिए बस आप अपना। 0302 76 69 720। तो भाई आए इनके पास माशाल्लाह भरपूर किस्म के जो है ना जानवर हैं। आए फिर जब आप इनके पास आएंगे तो जोड़ तोड़ करें इनसे, बिल्कुल, ठीक है। अब जब सौदा होता है तो फिर वो इतनी आसानी से नहीं होता है, क्या कहते हैं। ठीक है, अल्लाह हाफिज़ भाई, अल्लाह हाफिज़।